मारुति एल्टो 800 माइलेज प्रॉब्लम। और फ्रेंड नॉकिंग कर रही है गाड़ी, मिस फायर है। और इसकी टोटल बॉडी क्लीन करने वाले हैं, स्पार्क प्लग चेंज करेंगे। और दो कोयल इसकी काम नहीं कर रही हैं, वीक हो गई हैं दो कोयल, इग्निशन कोयल चेंज करेंगे 2 MGP की। और माइलेज हमारा ऑटोमेटिकली बहुत अच्छा हो जाएगा, जो जेन्युइन एवरेज होता है इसका। तो एवरेज माइलेज जो नहीं आ रहा है वो एक ही सिलेंडर प्रॉपर काम कर रहा है, 2 सिलेंडर मिसफायर हो रहे हैं, इसलिए माइलेज अच्छा नहीं आ रहा है। और स्टार्टिंग में भी प्रॉब्लम हो रही है गाड़ी की बहुत ज़्यादा। AC तो चल ही नहीं रहा है कि इंजन खड़ा ही नहीं हो रहा। अब गाड़ी हो चुकी है हमारी ओके की रिपोर्ट, एकदम टनाटन। देख सकते हो गाड़ी में कोई लाइट, कोई चेक इंजन, कोई कुछ नहीं। पहले इसमें चेक इंजन की लाइट भी थी।